गाड़ी में कालों करके मजा कर रहे हैं। 12 गाय में टाइम ही तो पूछ रहे थे। क्या हुआ भाई? दरअसल हम जब भी हिचकी ले रहे हैं, अच्छा, कौवे का आवाज आ रहा है भाई। क्या खाए थे? Well, I had a lunch. ए भाई, क्या बोल रहे I had? दरअसल हम 5 रुपए वाला चिकन बिरयानी खाए थे। 5 रुपए वाला चिकन बिरयानी? भैया वो कौवा बिरयानी है। अब खाइएगा कौवा बिरयानी तो मोहम्मद रफी जैसा आवाज थोड़ा ही आएगा। सामान ना भेजिएगा। इस घर में ससुर खाना कभी भी टाइम पे नहीं मिलता।